હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકે ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ છ વિષય હિન્દીની સ્વર્ધન પોથીનો પાઠ બે અનૂઠે ઇન્સાન પાઠ બે ના સ્વર્ધન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ બે અનૂઠે ઇન્સાન प्रथम प्रश्न नंबर एक आ, सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए सवाल नंबर एक अमरुद बेचने वाली लड़की क्यों खुश हो गई थी जवाब में लिखी शिकाय माँ ने उसे दो सिक्के दिए थे सवाल नंबर बे लुका छिपी का खेल के लिए कौन सा शब्द प्रयुक्त हुआ है जवाब थे आंख मिचोनी शब्द प्रयुक्त हुआ है सवाल नंबर त्रन जामफल के लिए हिंदी में कौन सा शब्द प्रयुक्त होता है अमरुद चार माँ के द्वारा सजा मिलने पर बी नेपोलियन खुश क्यों था जवाब थे क्योंकि सत्य के पथ पर चलने के कारण खुश था सवाल नंबर पाँच हमेशा सत्य बोलने वाले को खालिज्ञा कहते हैं उसे सत्यवादी कहते हैं बाद प्रश्न नंबर एक ब सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए एक बोली लगाकर बेचना को एक शब्द में क्या कहते हैं नीलामी कहते हैं वे दस्तखत किसका समानार्थी शब्द है हस्ताक्षर का समानार्थी शब्द है त्यारण गांधी जी सभी से दान क्यों मांग रहे थे जवाब थे आज़ादी की लड़ाई के लिए गांधी जी सबसे दान मांग रहे थे सवाल नंबर चार अपने सारे गहने दे देने के पीछे कौनी का कौन सा गुण दिखाई देता है जवाब थे देश प्रेम का गुण दिखाई देता है सवाल नंबर पाँच आदर से लिखा गया पत्र के लिए शब्द बताइए जवाब थे पत्र कहते हैं ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર બે ઉદાહરણ કે અનુસાર સંયુક્ત વર્ણસે બને દો દો શબ્દ લીખીએ અહીંયા તમે એક ઉદાહરણ આપેલું જોઈ શકો છો ધ વતા ધ બરાબર ધ તેનો શબ્દ છે શુદ્ધ સમૃદ્ધિ વૃદ્ધિ આવી રીતે આપણે આપેલા શબ્દના બીજા બે શબ્દ બનાવવાના છે ક પ્લસ ર એટલે કે ક્ર તેના પરથી ક્રમ શબ્દ છે નવા બે શબ્દ લખી શકાય ક્રિયા ક્રમિક ત્યાર પછી ન પ્લસ ન એટલે ન પન્ના आ रीते बीजा शब्द लखी शक अन्न खिन्न द प्लस छद्म बीजा शब्द लखी शक पद्म द प्लस द्व, बीजा शब्द लखी शक विद्वान द्वेष ह म ब्रह्मा बीजा शब्द लखी शक ब्रह्मांड ब्राह्मण त्यारद प्रश्न नंबर तरण अ एक वाक्य में उत्तर दीजिए एक नेपोलियन कैसा इंसान था जवाब में लिखी शिकाय नेपोलियन सच्चाई के पथ पर चलने वाला इंसान था सवाल नंबर बे नेपोलियन ने लड़की को क्या दिया जवाब में लखी शिकाय नेपोलियन ने लड़की को तीन सिक्के दिए सवाल नंबर त्राम नेपोलियन लड़की को कहाँ ले गया जवाब में लखीशू नेपोलियन लड़की को अपने घर ले गया सवाल नंबर चार गांधी जी को सोने की चूड़ी देने वाली लड़की का नाम सवाल नंबर चार गांधी जी को सोने की चूड़ी देने वाली लड़की का नाम क्या था गांधी जी को सोने की चूड़ी देने वाली लड़की का नाम कौमुदी था सवाल नंबर पाँच कौमुदी ने गांधी जी से क्या मांगा कौमुदी ने गांधी जी से उनके हस्ताक्षर मांगे सवाल नंबर छः हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने क्या लिखा हस्ताक्षर करने के बाद गांधी जी ने लिखा तुम्हारे इन आभूषणों की अपेक्षा तुम्हारा त्याग ही सच्चा आभूषण है सवाल नंबर सात बापू धन क्यों इकट्ठा कर रहे थे उस समय देश में आज़ादी के लिए आंदोलन चल रहा था बापू उसके नेता थे आंदोलन के लिए धन की जरूरत पड़ती थी बापू यह धन कहाँ से लाते इसीलिए वे सारे देश में घूम घूम कर करते और धन इकट्ठा करते थे सवाल नंबर आठ कौमुदी ने दान में क्या दिया कौमुदी ने गांधी जी को भेंट में अपने हाथों की सोने की चूड़िया गले का स्वर्णहार और कानों के रत्न जड़ित बूंदे दिए प्रश्न नंबर त्रन ब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक नेपोलियन लड़की को अपने घर क्यों ले गया जवाब में लिखी शिकाय लड़की के अमृत खराब हो जाने से उसे नुकसान हुआ था नेपोलियन माँ से पैसे दिलाकर उसका नुकसान पूरा करवाना चाहता था इसीलिए वह लड़की को अपने घर ले गया सवाल नंबर बे माँ ने नेपोलियन से क्या कहा जवाब मां लखीसु माँ ने नेपोलियन की सच्चाई से बहुत खुश हुई उसने नेपोलियन से कहा कि अब एक महीने तक उसे जेब खर्च के लिए कुछ भी नहीं मिलेगा सवाल नंबर त्रण नेपोलियन और उसकी बहन के चरित्र में क्या अंतर था जवाब में लखीशु नेपोलियन सच बोलने से डरता नहीं था उसमें सच्चाई का सामना करने का साहस था अपने कारण हुई दूसरे की हानि वह सहन नहीं कर सकता था उसकी बहन का चरित्र इसके विपरीत था वह डरपोक थी और सच्चाई का सामना नहीं कर सकती थी वह झूठ बोलकर सच्चाई से बच निकलने में ही अपनी भलाई मानती थी उसे केवल अपने बचाव की चिंता थी दूसरों के नुकसान की नहीं इस प्रकार नेपोलियन और उसकी बहन के स्वभाव में बहुत अंतर था सवाल नंबर चार गांधी जी ने कौमुदी से क्या कहा जवाब में लखीशु गांधीजी ने कौमुदी से कहा तुम्हें दोनों चूड़ियाँ देने की जरूरत नहीं है एक ही चूड़ी लेकर मैं तुम्हें अपने हस्ताक्षर दे दूंगा त्यार प्रश्न नंबर चार सोचकर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए सवाल नंबर एक आप नेपोलियन की जगह होते तो क्या करते जवाब में लखी शिकायत नेपोलियन का धक्का लगने से अमरुद बेचने वाली लड़की के अमृत कीचड़ में गिर खराब हो गए थे अब वह उन्हें बेच नहीं सकती थी उसे डर था कि अब वह अपनी माँ को क्या जवाब देगी नेपोलियन को लगा कि उसके कारण उस गरीब लड़की की हानि हुई है उसकी हानि को पूरा करने का अपना फर्ज समझा उसने अपनी माँ को सच सच हकीकत बता दी और उस लड़की को माँ से पूरे पैसे दिलवाए अगर नेपोलियन की जगह मैं होता तो मैं भी उसी की तरह उस गरीब लड़की का नुकसान न होने देता सवाल नंबर बे आप अपने जेब खर्च का उपयोग किस प्रकार करते हैं जवाब में लखी शिकाय मुझे जेब खर्च के लिए प्रतिदिन दस रुपये मिलते हैं मैं सभी पैसे खर्च नहीं करता हमारे स्कूल के उपहार गृह में चीज़ें किफ़ायती दरों पर मिलती है इसीलिए स्कूल में नाश्ता करने के बाद भी मेरे पास कुछ रुपये बच जाते हैं इन्हें मैं अपने पास बचा कर रखता हूँ कभी किसी सहपाठी को सहायता की आवश्यकता हो तो मैं इस बचत में से उसकी मदद करता हूँ छोटी बहन की वर्षगांठ का उपहार भी मैं इसी बचत की रकम से खरीदता हूँ माताजी और पिताजी के जन्मदिनों पर इसी बचत से मैं उनके लिए फूलों के हार जरूर लाता हूँ इस प्रकार अपने जेब खर्च का मैं आवश्यकता के अनुसार उपयोग करता हूँ सवाल नंबर त्रण प्रसंग के संदर्भ में बापू ने जो महत्वपूर्ण कार्य किया उस विषय में आप क्या कहना चाहते हैं जवाब में लिखी शिकाए प्रसंग के संदर्भ में बापू ने जो कार्य किया वह मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि कौमुदी ने अपने सारे जेवर दे दिए और उसने अपने देश प्रेम का परिचय दिया उसके बदले में गांधी जी ने अपने हस्ताक्षर के साथ एक वाक्य लिखकर उसके त्याग को भी महत्वपूर्ण बताया सवाल नंबर चार आपको कौमुदी का पात्र कैसा लगा क्यों जवाब में लखी शकए मुझे कौमुदी का पात्र बहुत प्रेरक लगा महिलाओं को गहनों के प्रति स्वाभाविक मोह होता है फिर कौमुदी तो अपनी 16 साल की बालिका थी उसके गहने बहुत कीमती थे ऐसे गहने दोबारा नहीं बन सकते थे फिर भी देश की आज़ादी के लिए उसने अपने गहनों का त्याग कर दिया गांधी जी को अपने सभी गहने भेंट कर उसने साबित कर दिया कि देश प्रेम से बढ़कर कुछ भी नहीं है इसीलिए कौमुदी का पात्र हम सबके लिए बड़ा प्रेरणादायक है प्रश्न नंबर पाँच क्या आपने भी कभी अपने माता पिता के सामने गलती स्वीकार की है उस घटना को अपने शब्दों में लिखिए जवाब में लिखी शिकाय एक बार छुट्टी के दिन मैं अपनी सोसाइटी के मैदान में साथियों के साथ क्रिकेट खेल रहा था बल्लेबाजी करते समय मैंने गेंद को इतनी जोर से मारा कि एक मकान की खिड़की का कांच टूट गया मकान के मालिक क्रोधित होकर बाहर आए और पूछा मेरा कांच किसने तोड़ा साथियों ने मेरा ही नाम लिया उस सज्जन ने जाकर मेरे माता पिता से इसकी शिकायत की मैंने अपनी गलती मान ली वे सज्जन भी खुश हुए और बोले कोई बात नहीं बेटा खेलो जरूर पर इतना ध्यान रखो कि किसी का नुकसान न हो प्रश्न नंबर छह निम्नलिखित विषय पर अपनी राय लिखिए एक महात्मा गांधी और देश प्रेम शिक्षक कहे शौनक हम गांधी जी को क्या कहकर उन्हें मान देते हैं शौनक किचे गुरुजी हम गांधी जी को बापू और राष्ट्रपिता कहकर उन्हें मान देते हैं शिक्षक शाबाश परंतु उन्हें राष्ट्रपिता क्यों कहते हैं त्यारे सुनील कैश गुरु जी गांधी जी ने अपना सारा जीवन देश की सेवा में अर्पित कर दिया उन्होंने अपने घर परिवार की चिंता नहीं की केवल देश की चिंता की रमन कैश उन्होंने कई सत्याग्रह किए और वे कई बार जेल गए उन्होंने कई बार उपवास किए देश को अंग्रेजों के शासन से आज़ाद कराने के लिए उन्होंने कोई भी प्रयत्न बाकी नहीं रखा उन्होंने निस्वार्थ भाव से देश की सेवा की सचमुच बापू महान देश प्रेमी थे सवाल नंबर बे इंसान अनूठा कब कहलाता है जवाब में लखी शिकाय शिक्षक कह महेश क्या तुम बता सकते हो कि इंसान अनूठा कब कहलाता है महेश कैश गुरु जी जब व्यक्ति कोई असाधारण काम करता है तब वह अनूठा इंसान कहलाता है जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल शिक्षक कहे उन्होंने कौन सा अनूखा काम किया था विद्यार्थी कैश है गुरु जी जब हमारा देश आज़ाद हुआ तब यहाँ लगभग 600 सौ रियासतें थीं इनमें से कुछ राजा बड़े हठी थे वे अपनी रियासत छोड़ने को तैयार नहीं थे सरदार पटेल ने बड़ी कुशलता से सभी राजाओं से उनकी रियासत ली और एक स्वतंत्र राष्ट्र का निर्माण किया सभी लोग सरदार का लोहा मान गए रौनक गुरुजी गुरु इसीलिए तो सरदार पटेल को लोह पुरुष कहते हैं शिक्षक कहे हाँ सरदार पटेल लोखंडी इरादों के आदमी थे सचमुच वे अनूठे इंसान थे त्रण आप अपने देश की सेवा कैसे करेंगे शिक्षक कहे विद्यार्थियों ने तुम लोग महात्मा गांधी जवाहरलाल नेहरू लाल बहादुर शास्त्री आदि नेताओं की देश सेवा के बारे में जानते हो लेकिन तुम खुद अपने देश की सेवा कैसे करोगे त्यारे विद्यार्थी कहे छे, अंशुमान कहशे गुरु जी मैं कृषि वैज्ञानिक बनूंगा मैं खेती के नए नए तरीकों का आविष्कार कर तरह तरह के अनाजों दालों और शाक सब्जियों की पैदावार बढ़ाऊंगा प्रदीप कैसे गुरु जी में इंजीनियर बनकर ऐसी तकनीक विकसित करूंगा कि जिससे रास्ते सुंदर और मजबूत मकान बने और मैं ऐसा प्रयत्न करूंगा कि देश में कोई बेघर ना रहे कौशल कह गुरु जी मैं देश में फैले हुए भ्रष्टाचार को जड़ मूल से उखाड़ फेंकने का इरादा रखता हूँ इसके लिए जो भी हो सकेगा मैं ईमानदारी से करूँगा शिक्षक कहे मुझे खुशी है कि तुम लोग किसी न किसी तरह देश की सेवा करना चाहते हो भविष्य में तुम्हारे हाथों में ही देश की बागडोर होगी मुझे विश्वास है कि तुम लोग सच्चे देश सेवक बनोगे પ્રશ્ન નંબર સાત ઉદાહરણ કે અનુસાર શબ્દો શબ્દોને વિશેષણ બના કર વાક્યમાં પ્રયોગ કીજે ઉદાહરણ છે સત્ય તો સત્યવાદી વાક્ય બનાવેલું છે ગાંધીજી સત્યવાદી થે એવી રીતે આપણે સંજ્ઞા શબ્દોનું વિશેષણ બનાવવાનું છે અને વાક્ય બનાવવાનું છે એક ધર્મ તો ધાર્મિક વાક્ય બનાવી શકાય મેરે દાદાજી કોઈ ને કોઈ ધાર્મિક કાર્ય કરતા રહેતે બે રંગ તો રંગીન વાક્ય બનાવી શકાય શીલા રંગીન કપડે પસંદ કરતી હૈ ત્રણ લોભ तेनो अर्थ थशे लोभी वाक्य बनावी सकाए लोभी आदमी से कुछ पाने की आशा मत करो चार भारत अर्थ थशे भारतीय वाक्य बनावी सकाए भारतीय लोग अतिथि प्रिय होते हैं पांच चमक तो चमकीला वाक्य बनावी सकाय सोना चमकीला होता है शक्ति तो शक्तिमान वह सभी काम करने में शक्तिमान है सात गुण तो गुणवती सुरेखा गुणवती बालिका है आठ बल तो बलवान वाक्य बनावी सकाए भीम बहुत बलवान थे नौ दया दयावान वाक्य बनावी सकाए आप बड़े दयावान पुरुष है दस दर्शन दर्शनीय दक्षिण भारत में कई दर्शनीय स्थान है प्रश्न नंबर आठ लिंग परिवर्तन कीजिए एक मेढक तो मेढकी આવી રીતે આપણે લિંગ પરિવર્તન કરવાના છે બે તરુણ તો તરુણી ત્રણ કુમાર તો કુમારી ચાર દેવ તો દેવી પાંચ કુમ્હાર તો કુમારીન છ નાગ તો નાગીન સાત બાઘ તો બાઘીન આઠ ધોબી તો ધોબીન નવ ગ્વાલા તો ગ્વાલિન દસ શેર તો શેરની અગિયાર જાદુગર તો જાદુગરની બાર માસ્ટર તો માસ્ટરની ની તેર ડૉક્ટર તો ડૉક્ટર ની ચૌદ ઊંટ તો ઊંટની આ રીતે આપણે લિંગ પરિવર્તન કરીશું ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર આઠ બ ઉપરયુક્ત પ્રશ્ન મેં જીન શબ્દો કા લિંગ પરિવર્તન ક્યાં હૈનકા વાક્યમાં પ્રયોગ કીજીએ જૈસે હિરન તો હિરની એ બંનેના વાક્ય બનાવેલા છે હિરન દોડ રહ્યા હૈ હિરની દોડ રહી હૈ આવી રીતે આપણે લિંગ પરિવર્તન કરવાનું છે અને પાછો વાક્યમાં પ્રયોગ કરવાનો છે एक मेढ़क तो मेढ़की मेढ़क टरटरा रहा है मेढ़की टरटरा रही है बे तरुण तरुणी तरुण कॉलेज जा रहा है तरुणी कॉलेज जा रही है तरण कुमार कुमारी कुमार खेल रहा है कुमारी खेल रही है चार देव देवी देव देव मुस्कुरा रहा है देवी मुस्कुरा रही है पाँच कुमार कुमारिन कुमार घड़े बना रहा है कुमारिन घड़े बना रही है छ नाग नागिन नाग फुफकार रहा है नागिन फुफकार रही है सात बाघ बाघिन बाघ गरज रहा है बागिन गरज रही है आठ धोबी धोबीन धोबी कपड़े धो रहा है धोबीन कपड़े धो रही है नौ ग्वाला ग्वालिन ग्वाला दूध ला रहा है ग्वालिन दूध ला रही है दस शेर शेरनी शेर गरज रहा है शेरनी गरज रही है अग्न जादूगर जादूगरनी जादूगर खेल दिखा रहा है जादूगरनी खेल दिखा रही है बार मास्टर मास्टरनी मास्टर, मास्टर पढ़ा रहा है मास्टरनी पढ़ा रही है तेर डॉक्टर डॉक्टरनी डॉक्टर मरीज को देख रहा है डॉक्टरनी मरीज को देख रही है चौदह ऊंट ऊंटनी ऊंट बलबला रहा है ऊंटनी बलबला रही है प्रश्न नंबर उचित विराम चिन्ह लगाकर वाक्य फिर से लिखिए एक चंपा चमेली गेंदा कमल आदि फूलों के नाम है विराम चिन्ह मुक्की लिखी सकें चंपा चमेली गेंदा कमल आदि फूलों के नाम है બીજું વાક્ય છે તેને યોગ્ય વિરામ ચિહ્ન મૂકી લખીશું જય જવાન જય કિશાન લાલ બહાદુર શાસ્ત્રીને કહા ત્રીજા વાક્યને યોગ્ય વિરામ ચિહ્ન લગાવીને લખી શકાય વાહ આપને તો કમાલ કર ચોથું વાક્ય છે એને વિરામ ચિહ્ન લગાવીને લખીશું ક્યાં આપ મુજે આપને હસ્તાક્ષર દેંગે ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર નવ બ નિમ્નલિખિત પરિચ્છેદ મેં સહી વિરામ ચિહ્ન લગા કર પરિચ્છેદ ફિરસે લીખીએ अँचे एक फकरो आपेलो है ते फकरो वाँचवानों से समझवानों योग्य जगह योग्य विराम चीज न लखी फकरो फरी बार लखवानों फकरोचे आलू ने कहा मैं सब्जियों में सरताज हूँ सभी सब्जियाँ मेरे बिना अधूरी है चाट चिप्स टिकिया जैसी चटपटी और मज़ेदार खाने की चीज़ें मुझसे ही बनती है गाजर ने बात काटते हुए कहा मेरा रूप रंग देखा है कितना सुंदर लाल रंग है मेरा नाम सुनते ही मुँह में पानी आ जाता है मुझे खाने से लोग स्वस्थ रहते हैं प्रश्न नंबर दस अ कहावतों का अर्थ स्पष्ट कीजिए एक नाम बड़े और दर्शन छोटे तेनों अर्थ दर्शे तुम्हारे विद्यालय की बहुत प्रशंसा सुन रखी थी पर आकर देखा तो पढ़ाई का स्तर कुछ भी नहीं इसे कहते हैं नाम बड़े और दर्शन छोटे अर्थात प्रसिद्धि अधिक किंतु तत्व कुछ भी नहीं बीजू से कोयले की दलाली में हाथ काले उसका साथ छोड़ दो पूरा गुंडा है कभी तुम्हें भी ले बैठेगा जानते नहीं कोयले की दलाली में हाथ काला अर्थात बुरे के साथ रहने पर बुराई मिलती है तरण उल्टा चोर कोतवाल को डांटे एक तो तुमने चोरी की और ऊपर से मुझे ही डांट रहे हो इसे कहते हैं उल्टा चोर कोतवाल को डांटे अर्थात अपराधी द्वारा निर्दोष को धमकाना चार कंगाली में आटा गीला गंगू पहले ही बहुत निर्धन था छोटी सी नौकरी में भी बड़ी मुश्किल से गुजारा कर रहा था अब तो वह भी छूट गई इसे कहते हैं कंगाली में आटा गीला अर्थात मुसीबत में और मुसीबत आना त्यार बाद पांच कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू तेली उस साधारण गायिका की तुलना लता मंगेशकर से उचित नहीं कहाँ राजा भोज और कहाँ गंगू तेली अर्थात दो व्यक्तियों की स्थिति में बहुत अंतर होना छ तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा वह शराबी तो था ही જુવા ભી ખેલને લગા યહ તો વહી બાત હોય એક તો કરેલા ઉપર સે નીમ ચડા અર્થાત એક દોષ કે સાથ દૂસરા દોષ ભી લગજાના પ્રશ્ન નંબર દસ બ કહાવતો કા અર્થ ચૂન ચોરસ મેં ક્રમ લીખીએ અહીંયા છે કેટલીક કહેવતોના અર્થ આપેલા છે તેમાંથી આપણે અહીંયા કેટલીક અવિભાગમાં કહેવતો આપેલી છે અને બ વિભાગમાં તેના અર્થ આપેલા છે આપણે ખાનામાં તેનો ક્રમ લખવાનો છે આયથી હરિભજન કો ઓટન લગે કપાસ તેનો જવાબ થશે તેનો અર્થ થશે અચ્છા કામ છોડકર મહત્વહીન કામ મેં લગ બીજું છે ઊંચી દુકાન ફીકા પકવાન તેનો અર્થ થશે એક પ્રસિદ્ધ કે અનુરૂપ ન હોના ત્રીજું છે એક સડી મછલી સારા તાલાબકો ગંદા કરતી હે તેનો અર્થ થશે બીજું એક કી બુરાઈ કે કારણ સબકી બદનામી હોના ત્યાર પછી છે ચમડી જાય પર દમડી ન જાય તેનો અર્થ થશે 5 કંજૂસ વ્યક્તિ કષ્ટ સહન કર લેતા હૈ ત્યાર પછી જો गरजते हैं सो बरसते नहीं તેનો અર્થ થશે 6 જો ડીંગ મારતે હૈ વે કામ નહીં કર સકતે ત્યાર પછી બોયા પેડ બબુલકા આમ કહા સે પાએ તેનો અર્થ થશે 7 બુરે કર્મો કા અચ્છા ફલ બુરે કર્મો કા અચ્છા ફલ નહીં મિલના ત્યાર બાદ પ્રશ્ન નંબર 11 ચિત્ર કે આધાર પર કહાની લખીયે અહિયા એક ચિત્ર આપેલું છે તે ચિત્ર જોવાનું છે અને આપણે તેના આધારે વાર્તા લખવાની છે ચિત્રને આધારે વાર્તા આ મુજબ લખી શકાય સચ્ચે મિત્ર એક જંગલ થા ઉસમે એક તાલાબ કે કિનારે કૌવા હિરણ ચૂહા કચુઆ એ ચાર મિત્ર રહેતે એક દિન હિરણ ઘૂમતે ઘૂમતે શિકારી કે જાલ મેં ફસ ગયા કૌવા ચૂહા ઓર કચુઆ કહી દૂર ચાલ ગયે થે ઉવાજ દી પર વહ કોઈ નહીં થા કુછ સમય કે બાદ કૌવા આયા उसने हिरन को जाल में फंसा हुआ देखा तो बहुत दुखी हुआ उसने हिरन से कहा मित्र चिंता न करो मैं अभी तुम्हें जाल से मुक्त करता वह उड़ता हुआ चूहे के पास और बोला चूहा भाई जल्दी चलो अपना मित्र हिरन शिकारी के जाल में फंस गया है जाल काटकर उसे तुम ही मुक्त करा सकते हो ऐसा करो कि तुम मेरी पीठ पर बैठ जाओ और तुम जल्दी पहुंच जाओगे कछुए ने कहा कौवा ठीक कहता है तुम दोनों जल्दी आओ मैं भी बाद में आता हूँ कौवा चूहे को अपनी पीठ पर बिठा कर ले आया चूहे ने धीरे धीरे जाल काट डाला और कौवे ने दूर से शिकारी तो आते हुए देखा उसने हिरण को सावधान किया हिरण जाल से निकल कर भागा चूहा पास की झाड़ी में छिप गया तब कछुआ वहां पहुंच चुका था शिकारी के पास थैली थी हिरण को न पाकर गुस्से में उसने कछुओं को पकड़कर थैली में ले लिया थैली में ले जाना चाहा

આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો